सो हेलो जी, आज अपने पास में आया था सैमसंग गैलेक्सी जेड फ्लिप 5 जिसकी भाई डिस्प्ले डैमेज थी। और बता दे रहा हूँ भाई, इसका जो मिडिल है ना भाई, मिडिल में भी चोट लगी थी। मैं आपको दिखाता हूँ, ये चेक कर सकते हो भाई, इसकी डिस्प्ले पूरी डैमेज हो गई है और पेपर डिस्प्ले इस पे लगती है। और आज इसको भाई चेंज करने वाले हैं फ्लिप, जो कि भाई डिस्प्ले असेंबली है जो कि कंप्लीट आती है। और ये चेक कर सकते हो भाई कहाँ पे चोट लगी थी। तो भाई किसी भी बंदे को भाई अगर अपना फ़ोन रिपेयर कराना हो तो भाई मेरे कॉन्टैक्ट नंबर पे भाई कांटेक्ट कर सकते हो और भाई फ़ोन रिपेयरिंग के लिए भेज सकते हो। भाई ये इंडिया का नहीं, ये यूएसए का हैंडसेट है और ये भाई रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है।
ऊपर वाला डिस्प्ले खोल लिया है। अब भाई बारी है भाई इसके सारे स्क्रूज को खोलने की, जो कि भाई ऊपर और नीचे वाले हैं। तो ये जब चेक करो भाई, और जो डिस्प्ले के साथ में भाई सारा कुछ भाई एक एक स्क्रू आते हैं, सभी चीज़ें हैं भाई जो यहाँ पे हम लोग को मिल जाती हैं। और
हैंडसेट ऑन कर दिया, आप चेक कर सकते हो भाई इसका फ्रंट वाला कैमरा, फ्रंट वाला डिस्प्ले वो जो कि भाई प्रॉपर डिस्प्ले आ रहा है। और दिस इज़ अ सैमसंग कंपनी, जो कि भाई क्योंकि सैमसंग खुद मैन्युफैक्चर करती है डिस्प्ले को, बता देते हैं भाई डिस्प्ले की क्वालिटी उससे अच्छी कोई नहीं बना सकता है। तो ये चेक करो भाई, हैंडसेट कंप्लीट हो गया। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और नेक्स्ट वीडियो पे टिल देन बाय बाय, लव यू एवरीबॉडी। और साथ ही साथ बता दे रहा हूँ भाई, अगर आप चाहते हो कि भाई रिपेयरिंग के लिए हैंडसेट भेजना चाहते हो तो भाई आप मुझे भाई कांटेक्ट कर सकते हो भाई, मेरे नंबर डाल दे रहा हूँ, तो उस पर भी आप कांटेक्ट कर सकते हो भाई। ये चेक करो भाई, इसका कैमरा क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है भाई।